सरकारी वकीलों के होते हुए आप निजी वकीलों से मित्रता रख रहे हो। हमें मालूम है कि थाने कौन चला रहा है और कैसे चल रहे हैं। वी आर ऑल्सो, वी बिलोंग टू पब्लिक, वी आर इन पब्लिक लाइफ एंड वी गेट इंफॉर्मेशन फ्रॉम वेरियस सोर्सेज एट हाउ पुलिस स्टेशंस आर मैन्ड एंड हाउ पुलिस स्टेशंस आर वर्किंग। पहले तो आप पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भिजवा देते हैं, आपको कुछ दिन आप ट्रेनिंग करके आओ। आपका शुभ नाम बताओ। हाँ, क्षमा कर रहे हैं ना, आपको पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भेज रहे हैं, आपको हम कोई सजा नहीं दे रहे। उस दिन लाइन अटैच रहोगे, सब सीख जाओगे। Lordship had asked the state not to call the surety. The late night, the surety was taken up by the police from the house, and he has been produced before this. नहीं, हमने अपनी सुरक्षा के लिए हमने उनको बुलाया। ठीक ठीक ठीक, चलिए कोई बात। इनकी अपनी सुरक्षा, पुलिस को सुरक्षा चाहिए। अरे ठीक है, मैं एक निवेदन करूं थाना प्रभारी के हिसाब से नहीं कर रहा। हाँ बताइए ना, आप ही बता दीजिए ना। हाँ बताइए। सर नमस्कार सर, माननीय न्यायालय का वारंट 5/9/2024 को सर प्राप्त हुआ था। हाँ इसमें सर ये मेरा पहले चांस था जब मैंने किसी उच्च न्यायालय के वारंट को तामील किया है। इसके लिए सर मैंने मार्गदर्शन लिया तो मुझे पता चला कि पहले आप उनको बुला के बताइए कि आपको एक ऑर्डर शीट नजदीकी मजिस्ट्रेट या सीजीएम के यहाँ से लेनी होती है। और सर हमने इसको 29 सितंबर को थाने में बुलवाया। आप थानेदार डायरेक्ट रिक्रूट हैं क्या? जी सर। डायरेक्ट रिक्रूट नहीं थानेदार के पद पर नहीं, रुक जाइए आप, या तो उनको बोलने दीजिए सर या फिर आप बोल लीजिए सर। ठीक है, हाँ चलिए। 2017 में सर सब इंस्पेक्टर रिक्रूट। हाँ हाँ, फिर आगे बताइए। फिर सर 29 तारीख को हमने इनको बुलवाया और बताया कि आपका जमानती वारंट ये आया है इस केस से रिलेटेड। तो फिर हमने इनको सर वो तामील करा दिया वहाँ पे। कहाँ है उसकी पावती कहाँ है? पावती सर लगी है सर। हाँ दिखाइए पावती जरा। 29 को सर हमने लिखा पढ़ी करा ली। 29 को जब होगा तो उसके उनके हस्ताक्षर होंगे ना, अंगूठा निशान होगा। तो 29 तारीख का दिखाइए हस्ताक्षर अंगूठा निशान। बोलिए बोलिए। सर जो नहीं वर्मा जी आप बैठ जाओ, अभी आप परेशान मत हो। नहीं साहब, जब डायरेक्ट कन्वर्सेशन हो रहा है आप बीच में बताइए। बैठ जाओ, बैठिए, या तो आप बताते हैं उसके बिहाफ पे। नहीं साहब, ठीक है ना, बैठिए फिर बैठिए। दे दीजिए इनको। किस तारीख का है? 29 तारीख का। पावती कहाँ है? सर निवेदन करना चाह रहा था। हाँ बताइए ना निवेदन। सर 29 तारीख को सर हमने इनको लिखा पढ़ी की और ये बताया कि आप जाके एक ऑर्डर शीट बनवा लीजिए जेएमएफसी अच्छा के उधर से। अच्छा सर उसके बाद सर मुझे मार्गदर्शन सर मैंने कहीं से लिया तो मुझे ये बताया गया कि कहीं से मतलब किससे लिया? वरिष्ठ से लिया, वकील साहब से लिया? नाम बताओ, बेखौफ होके बताइए आप तो। वकील साहब है सर, एक मेरे मित्र हैं गिरीश पटेल। अच्छा। सर मैंने मार्गदर्शन लिया तो उन्होंने बताया कि वो क्या सरकारी वकील है, निजी वकील है? प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं। अच्छा। तो उन्होंने बताया सर कि एएसआई से नीचे का अधिकारी वकील से मित्रता तो आपके खिलाफ जाएगी। सरकारी वकीलों के होते हुए आप निजी वकीलों से मित्रता रख रहे हो। हमें मालूम है कि थाने कौन चला रहा है और कैसे चल रहे हैं। वी आर ऑल्सो, वी बिलोंग टू पब्लिक, वी आर इन पब्लिक लाइफ एंड वी गेट इंफॉर्मेशन फ्रॉम वेरियस सोर्सेज एट हाउ पुलिस स्टेशंस आर मैन्ड एंड हाउ पुलिस स्टेशंस आर वर्किंग। आगे बताओ। सर प्रक्रिया में उससे एक त्रुटि ये हुई सर कि उसकी एएसआई से तस्दीक 13/10 को मैंने पुनः करा लिया और 16/10 को माननीय उच्च न्यायालय के लिए सर इस वारंट को तामील कर दिया। तो 13/10 को पुनः कैसे हो सकता है, ये तो समझना चाहते हैं बस। सर वो प्रक्रिया में सर मुझसे गलती हुई है। 3/10 को ये जो प्रथम वो व्यक्ति हैं, इनके पति जो हैं शिव कुमार शुक्ला जी, ये जाकर तस्दीक करा लाए कोर्ट से, न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रथम श्रेणी त्योथर से। ठीक है, इनका ये कहना है कि इनकी पत्नी को कोई वारंट तामील नहीं हुआ। तो आपने जो वो 29 तारीख को तामील कराया था उसकी पावती तो हमें दिखा दीजिए बस सर। बात खत्म हो जाएगी उसके बाद में। सर 29 तारीख को शुक्ला जी और उनकी श्रीमती जी दोनों थाने उपस्थित आए थे। थाने उपस्थित आने से मतलब नहीं होता है सर, उनको बताया भी गया था सर। मैं अच्छा हूँ तो बोल रहा पावती तो कहाँ है वो जमानत मुचलका जो इन्होंने भरा होगा ना आपके कोर्ट में 29 तारीख को आपके समक्ष भरा होगा ना जमानत मुचलका? वो कहाँ है? सर उसी पे सर 13/10 के हस्ताक्षर हो गए। मतलब आप पुलिस वाले हैं, आप अपनी सत्ता का प्रयोग करके कुछ भी करा सकते हैं। और कल आपके वकील साहब ठोक ठोक के बोल रहे थे नहीं साहब तामील कराइए हमने, हमारे पास वीडियो रिकॉर्डिंग है। नहीं सर, क्षमा प्रार्थी सर, बस ये गलती सर हमसे हुई है सर। क्या करना है कि गलती रिकॉर्ड करके इनको छोड़ना है कि इनको एसपी को बोलना है कि इनको ट्रेनिंग पे भेजें?
पहले तो आप पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भिजवा देते हैं, आपको कुछ दिन आप ट्रेनिंग करके आओ। आपका शुभ नाम बताओ। हाँ प्रार्थना। हाँ, क्षमा कर रहे हैं ना, आपको पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट भेज रहे हैं, आपको हम कोई सजा नहीं दे रहे। कुछ दिन लाइन अटैच रहोगे, सब सीख जाओगे। नाम बताओ आपका। प्रवीण उपाध्याय। श्री प्रवीण उपाध्याय, मैं SHO। मैं नहीं, अब नहीं, नहीं। सर, प्लीज एक बैठिए। एक निवेदन करूंगा बस, जैसा आदेश करें आप। दिस इज द रोज नामचा माय लॉर्ड। हाँ, क्या हुआ? रोजनामचे की जरूरत ही नहीं ना, तो उन्होंने कह दिया ना, सब ओरल बात हो गई, बैठ जाइए। नहीं, मैं निवेदन जो फैक्ट क्लियर नहीं हो रहा वो मैं लिख कर। हाँ, क्या? ये रोजनामचा है। हाँ, एक मिनट। इसमें क्या लिखा है? रोजनामचा में एंट्री है कि ये जो तस्दीक कराया था 13/10 को, हाँ, वो पूरा डॉक्यूमेंट 13/10 की तो तस्दीक नहीं, वो तो 29 तारीख की बात कर रहे हैं। 29 तारीख की एंट्री कहाँ है? ऊपर वो चलिए, अब और आप चाह रहे हैं कि हम सब उनका और लिखना है, लिख देंगे। 17 तारीख को उपस्थित होने के लिए साहब। नहीं, नहीं, we are not concerned with it. What he has said, we'll record it. Everything is being recorded here. You cannot take the High Court for granted and do whatever you like. No, my lord. And you are becoming party to his misdeeds. No, my- In your enthusiasm to save him, you are becoming party to it. No, my lord, never. If you want, we can observe, make an observe. पुलिस स्टेशन कहाँ के पुलिस स्टेशन है? सर पनवार। पनवार डिस्ट्रिक्ट, रीवा। जी सर। Riva submits that this is his first posting. नहीं, नहीं, हम इसको कुछ नहीं कर रहे, वो तो आई हुई है। उसको से PTI की बात है, उससे कोई एक्शन नहीं लिया। एमके एसपी को तो कम से कम मालूम होना चाहिए कि क्या हो रहा है ये। क्या लिखा? Submits that this is his first posting as SHO. Full stop. He has no knowledge as to सर execution of bailable warrants. Full stop. He himself admits that on 29/8 8 को ना कि 9 को 29/9/2024 he had summoned the warranties, namely Shiv Kumar Shukla and his wife Srimati Maya Devi Shukla, to the police station and had orally informed them that they should get orders from the competent magistrate. Full stop. Thereafter, he submits that he committed a mistake of getting verified the Muchalka, which was actually required to be verified on 29/9/2024 when the warranties had appeared before him in the police station. Full stop. Shri Next para. Shri Manas Mani Verma submits that a Rojnamcha was prepared on 16/10/2024 at 18:26 hours, showing dispatch of the service of warrants to the warranties. Full stop. Next para. We have heard Shri Praveen Upadhyay and Shri Manas Mani Verma, learned public prosecutor. Next para. There is an admission that Muchalka was not obtained. वो लिखना 16 तारीख को हाईकोर्ट भेजा था। Muchalka was not obtained on 29/9/2024 when warranties were summoned to the police station. Full stop. Firstly, we don't understand that what was the need to summon them to the police station when that bailable warrant could have been executed at their residence itself, obtaining a surety for their appearance before the court. Or it should have been served at the residence of the warranties, and they should have been asked to furnish bail bonds before the nearest magistrate or the serving officer, or the serving officer should obtain. Full stop. Or in the alternate, serving officer should have obtained an affidavit of the surety as well as copy of the documents in support of the solvency of the surety. Full stop. The word used in the warrant is or, and that cannot be read as an and. As and. Full stop. Thus, prima facie, Shri Praveen Upadhyay is guilty of misusing his office. Full stop. However,
since warranties are present, we are not taking any action against Shri Praveen Upadhyay, but he is warned to be cautious in future. Next, let copy of this order be sent to the Superintendent of Police, Rewa, for appropriate action. Tell me.